about celebrating the folk music. That Namaste, bye bye. Biggest thing. So let's see who is joining us live right now. Well, joining us here on this platform, one of the most amazing musicians, Pandit Vishwa Mohan Bhatt, Padma Bhushan and Grammy Award winner. Along with him is going to be Jasbir Jassi, singer, performer and actor. Also with them is going to be founder Amaras Records is Ashutosh Sharma. Along with them, renowned Manganyar folk musician Ghazi Khan Barna, and of course, non-Manganyar singer Mame Khan. And to session the chair, an amazing human being, a dear friend, the one and only Siddharth Chaturvedi, founder and CEO, event crafter, festival producer, and director of Talbelia. Siddharth, over to you, and happy World Music Day. I have to request the host to open my video, which has been stopped. Host, please, I want to see my friend Siddharth quickly. You have to switch on the video now. I can see Ashutosh. Hi, Ashutosh, have you? There you are. Hi, Vithin, how are you doing? I'm doing good, Siddharth. How are you? Very good, very good. Thank you so much for this. And you've been hosting a wonderful, session throughout the day. And I've been hooked to it since 10 in the morning. I've heard some amazing people come and talk. And what a day. I mean, what a wonderful day for all of us in the music industry to be celebrating this today together. Lovely seeing you, Siddharth, and all the best. I can't wait to hear more about it because, you know, you understand the folk music in and out. Of course, Talbelia is the strong thing that you are director and producer of. So, let's get started and all your... Siddharth? Did you hear me? I can definitely hear you. Mame, have you tested your mic? Good to see you. Ashutosh, hi. Hi, hey, Siddhartha, hi. Panditji, namaskar, kaise hain aap? Ji, main theek hu. Aap video stop kar rakha hai. Achha, host, can you just open the video, please, of Panditji? Request the host. Namaskar. Yes, we're so honored that you are here and you blessed us on this occasion, Panditji. It's such an honor and a privilege of ours to have you in this August panel. I'm very happy also. We just waiting for Jassi ji to join. I think Jassi also has joined. Hi, Jassi ji. How are you doing? Okay. Yes. Namaskar ji, kaise hain aap? Namaskar, kaise hain aap? Bahut badhiya. Aap sab kaise hain ji? Bahut badhiya. So let me begin, ladies and gentlemen. I welcome you all here on behalf of Loudest.in, Exchange for Media and Business World, and wish you warm greetings on the World Music Day. This tradition is not a very old one, but started in early 80s in France, where free music concerts were organized everywhere in the country to celebrate a day dedicated to music. Here we are today with this August and illustrious panels of legends of music industry joining me in celebrating this day and tributing this section of the day to the purest, most raw, and unfiltered form of music, which has tested through the times and passed on from generations to generations. It is one of the oldest form of storytelling, which is referred as folklore. While the term folk came in from a German word, Volk, which means people by large, and has been put to use since the 19th century. But mind you, the music it refers to has no records whatsoever for its origin. Some claim that the Indian folk music goes as back as in 1500 BC, where it's referred in Vedic literature. Before I go any further, let me formally introduce the illustrious panel to you all today. None of them needs any introduction whatsoever, as they are stalwarts and legends of music in our country, but still we'll introduce them without being
audacious at all in doing so. I will begin with my revered Pandit Vishwamohan Bhatt ji. Pandit Vishwamohan Bhatt ji is one of the few greatest musicians of our times who have contributed immensely to popularize the Indian classical music all across the globe. His contribution is most significant as he has created a new instrument, Mohan Veena, having the elements of gayaki and tantakari, making it unique. Mohan Veena has given a new scope and possibility for a mellifluous fusion of Indian classical and Western music. Vishwamohan ji is born in one of the most respected families of Jaipur, where I come from too. From over 300 years, the Bhatts dedicated their few generations to keep the Indian classical music pulsate and prosper. The heredity and environment played an important role in the musical endeavor of Vishwamohan ji. However, it is extraordinary telling that at the age of 17, he developed a guitar and made it into a rich classical instrument. I will request my fellow panelists to please keep themselves in mute, please. My request to have everyone in mute. Thank you so much. In the 60s and 70s, when Indian youth was greatly influenced by the Western music, Vishwamohan Bhatt ji made an impactful entry in the world of music. In the last 50 years, he has been invited to perform in almost all prestigious music festivals and concerts being organized in different parts of the world. He has performed in more than 80 countries so far. Pandit Vishwamohan Bhatt ji has been honored with Padma Bhushan, Padma Shri. He's one of the few Grammy Awards winner in our country, and the Sangeet Natak Academy Award winner, Music Scientist Award winner, Rashtriya Tansen Samman, Tantri Samrat, Rajasthan Ratan, and Global Music Awards to name a few. I can keep on going on with Panditji's illustrious career. I'm too small in front of him. But Panditji, thank you so much again for joining in. Okay, I think now we should start the topic. Thank you for introducing so well to me. Yeah. And I'm grateful to you. Let us now concentrate on what we are here for. So Panditji, if you can begin this talk and let us know the influence and essence of folk music just coming from generations in today's time. Yeah, see, the roots of any music is folk music. We have to remember one thing. Music came from folk, from home, from the women who are working, they sing, from the mother who sings lori. And in every occasion, if you see Jaisalmer, Barmer, Jodhpur, all the villages of Rajasthan, you will find the folk musician is so deep rooted everywhere. And we people in Rajasthan, we grow up from our childhood by listening to our mom and all the women of the house who gather at the occasion, any occasion, whether it is a birth of a child, whether it is Gangor, whether it is Tej, whether it is Holi, whether it is Diwali, whatever. On one thing is common, that is music. So we get to hear since the childhood the music, the folk music. Then I would come on this topic that classical music came into existence after a few years, where they took melodies and ragas from the folk music, and then they made some rules, some don'ts and do's to follow, some norms, some regulations, and then it became classical music. Means it is very rigid. We have to follow the rule. In folk music and other form of music, the rigidity is not so much. When you are singing any song, you can go from here to there in any other form of music. But in classical, we have to stick to the scale only. And that is, the benefit of classical, that it remains only on one scale. Anyway, the difference between the classical music and folk is this, to apply the rules.
here we have you know so many good artists. You know, if you go to Jaisalmer, Barmer, and these places, Jodhpur, you will find thousands of Langa and Manganiars maintaining this art. And they are, I mean, like the custodian of folk music. We have Mame Khanji here. And look at Ustad Anwar Khan Saab, who got Padma Shri and Sangeet Natak Academy Award also. And so many others, Sakar Khan Saab on the Kamaicha was the first person to get the Padma Shri, if I am not wrong. So yes, this music has reached internationally, and I would not forget to mention about the contribution of Shri Kothari Ji, Komal Kothari Ji, who took folk music to the world, because these folk musicians were very shy and not very organized in the manner. But Komal Kothari Ji was the person who took these musicians outside their village in big cities, even then to the foreign countries also. So this is something, I mean, we should see this. I give mic to Siddharth Ji for further comment. Great, Pandit Ji, thank you so much for revisiting this whole thing. And I now would like to introduce another legend of folk musician from Rajasthan, Shri Ghazi Khan Barma. Ghazi Khan Ji, Ji ke walid, Chuke Khan Ji, और गाजी साहब ने 8 वर्ष की उम्र से ही ये शुरू कर दिया था बजाना, और बड़ी यंग उम्र में उनके का निधन हो गया था. वो शायद 8वीं कक्षा में ही पढ़ते थे तब उनको अपनी स्कूलिंग छोड़ के म्यूजिक उन्होंने ज्वाइन किया. गाजी भाई ने बहुत जबरदस्त म्यूजिशियंस के साथ परफॉर्म किया है ऑल ओवर द ग्लोब. आप नाम लीजिए पंडित रविशंकर साहब का, यहूदी मेनन का, जाकिर हुसैन साहब का, द फेमस फ्लेमिंगो ब्लाका वगैरह, ऑफ कोर्स ग्रैमी अवार्ड विनर पंडित विष्णुमोहन साहब का, बैट के साथ साथ बहुत ट्रैवल करते हैं, जुबिन मेहता साहब, पीना बोस, गुलजार साहब, लता मंगेशकर, हाजी गुलाम फरीद खान साहब, उस्ताद अमजद अली साहब, पंडित हरि प्रसाद चौरसिया जी, राजा राधा जी, सबको मनी कंटेम्प्रेरी म्यूजिशियंस के साथ ये गाजी भाई पैनल में. इससे मैं जानना चाहता हूँ कि ये मांगनियार जो ट्रेडिशन है, जो मांगनियार कम्युनिटी है, इसका एवोल्यूशन कहाँ तक जाता है, क्या रिकॉर्ड है, और ये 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 जो लोक कला है और जो लोक संगीत है, ये कब से चलता आ रहा है? ये तो कई पीढ़ियों से चलता है, राजा महाराज के टाइम से चलता हुआ आ रहा. उनके लिए गाना बजाना, मांगनियार जाते, लंगा जाते, गाने बजाने ये लोग करते, उसी टाइम से ही हमारे ये लोक संगीत. हम कभी शास्त्रीय संगीत में गए नहीं, लोक संगीत ही गाते हैं, और उनके बाप दादाओं के, राजा महाराजाओं के, उनसे हम बखान की चीजें गाते थे, सूरवीरों की चीजें गाते थे, उनके शादी की चीजें गाते थे, उनके बच्चों के जन्म के उस टाइम की चीजें गाते थे. एक एक टाइम का जो शादी का है, जब डोरा बांधते उस टाइम का हमारे पास गाने, महफिल के गाने हम लोगों के पास. तो ये हमारी परंपरा से कई सालों से चलता आ रहा. गाजी भाई, शायद आपका बैंडविड्थ का इशू है. अगर वीडियो ऑफ करके भी बात करना चाहें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. नहीं, आप कुछ और बोलना चाहेंगे इस बारे में? नहीं, बस ये कि हमारा लोक संगीत है, हम ये है कि हमको बहुत बड़ी खुशी है कि हमारा लोक संगीत गाँव में जो गाते बजाते थे, वो आज हम दुनिया में बड़े बड़े कलाकारों के साथ गाना बजाना चाहते. पंडित विष्णुमोहन जी, भट्टाप जी, पंडित रविशंकर जी, ज्योति मैनोहन जी, ब्लंका दल रहे, वर्ल्ड फेमस फ्लामिंगो डांसर, यूयो मा जी, पीना बोस, और जुबिन मेहता जी. तो इतने बड़े बड़े आर्टिस्टों के साथ हम लोगों ने कार्यक्रम, फोक म्यूजिशियन ने कार्यक्रम दिया, हमको बहुत बड़ा गर्व है. और कई बड़े जैज म्यूजिशियन, फ्लामिंगो डांसर, जिप्सी डांसर, गोदेशों के, उनके साथ राजस्थान का फोक म्यूजिक
राजस्थान के लोक संगीत पे ही फ्रांस का एक बहुत बड़ा फेमस शो सिंगर, और हमारे पारंपरिक लोक गीतों पे वो घोड़ों को लेते, वो कॉन्सर्ट उनका 4 साल एक सक्सेसफुल कॉन्सर्ट चला जो 1 साल चलता था, जो उनका कोई भी शो बनाते थे 1 साल, मगर उन्होंने राजस्थान फोक म्यूजिक के साथ काम किया, उनका 4 साल कंटिन्यूस शो था, अमेरिका पूरा वर्ल्ड वाइड टूर उन्होंने, तो उन्होंने जो काम किया था वो उन्होंने हमको ये बोला था कि आप लोगों का ही संगीत, उसमें हम छेड़छाड़ नहीं करना चाहते, चाहे बाबी जी का बनना हो, चाहे लूनागर हो, चाहे केसरिया बनना हो, आपके ही चीज उसके ऊपर हम डांस करेंगे, उसके ऊपर ही घोड़े नचेंगे। तो हमको बहुत बड़ी खुशी है कि हमारा संगीत का कुछ तो पूछ है, और हमारा संगीत आज विदेशों में जो लोग काम करते थे वो उनको एक एक वर्ड्स मालूम हो गए थे, काशी घोड़ला बाबी जीरा बनरा, तो वो मारवाड़ी वर्ड थे, मगर वो लड़कियां सब जो लड़के काम करते थे वो सब बाबी जी का बनरा हालोनी हालोनी, तो ये नहीं समझ में आता था, तो भी मतलब उनको हमारे गीत है ना वो उनके अच्छे लयकारी गीत थे, ठेकों के गीत थे, रागदारी गीत, उसके ऊपर वो नृत्य करते और बहुत अच्छी तरह से वो उसमें काम करते। तो हमको बहुत बड़ी खुशी है कि हमारा संगीत बहुत साल पहले किस तरीके से था, आज हमको जिस लेवल पे है, ये कोमलदा की बहुत बड़ी मेहरबानी है, और पंडित जी जैसे लोग हमको साथ में बैठा करके एक वोमैक्स वोमेड में बड़े बड़े शो करवाते हैं, और पंडित जी जैसे लोग हमको बैठाते हैं, अनवर भाई आप यहाँ बैठो, गाजी भाई यहाँ बैठो, और ये इनके साथ हम एक सेकंड भी नहीं बैठ सकते जो उनके पास चीजें, मगर ये इनको ये हमको किस तरीके से लेके चलते हैं वो हम जानते हैं कि कैसे तिहाई देना, कैसे कट है, कैसे पिकअप है, तो ये सब जो भी बोल रहे हैं पिकअप कट, ये सब कहाँ से आया, ये सब इन लोगों के द्वारा से आया, ये इन लोगों ने हमको सिखाया, और उसी संगीत को हम आगे बढ़ाने का पूरा कोशिश कर रहे हैं। मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, इफ यू जस्ट परमिट मी प्लीज। गाजी भाई रिसेंटली गॉट संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड, विच इज ए बिग ऑनर टू दिस कम्युनिटी एंड फॉर राजस्थान आल्सो। तो ये गाजी भाई दिखने में बड़े सीधे साधे लगते हैं, लेकिन इन्होंने जो काम करके दिखाया वो बहुत बड़ा काम है। पूरी दुनिया में इनके चहेते लोग मौजूद हैं। मैंने देखा इनका क्रेज फ्रांस में, 25 साल पहले एक कॉन्सर्ट में मैंने गाजी भाई की खड़ताल सुनी थी, और वो सर रोंगटे खड़े करने वाला एक्सपीरियंस था, और जिस रॉक स्टार स्टाइल में वो पूरा परफॉर्म करते हैं, वो इन इटसेल्फ एक इट्स अ थिएटर, इट्स अ थिएटर। वही चीज जो है, जो एंथुसियाज्म और जो एक स्टाइल होता है पेश करने का, उसी पर ही पूरी दुनिया फिदा है इनके ऊपर। मैंने इनका जादू देखा फ्रांस में, जब बहुत सारे लोग इनके पास में मिलने आते हैं, बहुत सी लड़कियां भी इनके ऊपर बहुत फिदा हो जाती हैं, और बहुत सारे इनके जो है फैन हैं वो इनको बहुत पसंद करते हैं, बहुत अच्छा हर जगह पे इनका जादू, क्योंकि ये क्या है कि दिस इज द स्मॉलेस्ट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आई वुड कॉल, इतना छोटा सा और सिर्फ वेरी सिंपल, सिंपलेस्ट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो कि एक लकड़ी के दो टुकड़े हैं, उसमें कितनी वैरायटी आ सकती है और कितने तरह के यू कैन प्रोड्यूस द डिफरेंट काइंड ऑफ साउंड्स, और फिर उसमें लयकारी, ये कमाल दिखाई देता है इनके वादन में, इसीलिए पूरी दुनिया इनको मानती है। थैंक यू, एनीवन हु हैज सीन द गोल्डन एरा ऑफ 90s इन द कंट्री where indie pop scene exploded thanks to MTV and Channel V's of the world at that time when they got to India. It will not be an exaggeration to say we have phenomena with us today, Jasbir Jassi. His track Dil Le Gayi Kudi was one of the first Punjabi household track, which was hugely responsible for taking Punjabi music to every nook and corner of the country and globe at that time. With an illustrious musical career boasting of work and multiple albums, Jasbir Jassi is a new pop icons of the country and regional language music. Jassi bhai, welcome you to this great day, and thank you so much aapne aaj join kiya.
Jassi bhai, first question to you would be that how much your music was influenced by folk music of Punjab? And if you can please take us through the history of rich heritage of folk music of Punjab. जी, सबसे पहले मैं पंडित जी को प्रणाम करता हूँ. पंडित जी, आपके तो अपने संगीत को बहुत इंडियन संगीत को खास करके आपने ग्लोबल विलेज में जाके प्रेजेंट किया है और हमारा नाक ऊंचा किया है, हमारे इंडिया का जो है सर ऊंचा किया है, नाक ऊंचा किया. सो गाजी खान है, मामे जी हैं, सब लोगों को सत श्री अकाल, नमस्कार. फोक म्यूजिक की आपने बात पूछी, तो फोक म्यूजिक मेरा तो एक्चुअली जितना भी मैंने किया तो फेमस तो मैं हूँ पॉप में, मगर उसमें होता सारा फोक ही, टोटल मैं फोक से ही लेके आता हूँ, या कह सकते हैं कि फोक से उठाता हूँ, देन फिर उसको मैं पॉप में प्रेजेंट कर देता हूँ. अगर आप दिल्ली की भी मेरी देखोगे तो वो उसकी जो ट्यून है वो सबसे पहले हरियाणा का एक गाना था जिससे मैंने मतलब इन्फ्लुएंस होके वो ट्यून बनाई. देन फिर हमने वो उसके अंदर एक जिंदुआ करके है, जिंद माई जे चलो पटियाले उतो ले आमी रेशमी नाले, वो हमारा एक फोक डांस है, जिंदुआ ही बोलते हैं. जैसे भंगड़ा है ऐसे गिद्दा है, झूमर है ऐसे जिंदुआ हमारा एक फोक डांस है. काजी खान इनको पता है, इन्होंने काफी शोज भी हमारे साथ किए, हमने कल्चरल काफी शोज किए. तो जैसे पंडित जी बता रहे थे, फोक जो है, फोक तो जीवन है. जैसे आपका जीवन होता है वैसे आपके आपके प्रांत का, आपके प्रदेश का फोक होता है, वो आपके जीवन की बातें होती हैं फोक में सारी चीजें जो है. पंजाब को अगर लें तो पंजाब एक चीज हमारे एक सेइंग है, कहते कि खादा पीता लाहे दा बंद शाहे दा. जब अहमद शाह अब्दाली बहुत सारे हमले कर रहा था तो उस टाइम की ये कहावत है कि जो खा पी लिया, जो गा लिया, वो ही मतलब प्रॉफिट है, वो ही फायदा, बाकी जो है वो तो अहमद शाह ले जाए, खादा पीता लाहेदा बाकी अहमद शाहेदा. तो पंजाब का जो जीवन है वो उसमें उसमें एक लाइफ है, उसमें एक जीवन है अलग तरह का. रिचुअल्स की जैसे बात की थी अभी गाजी खान जी ने, रिचुअल्स बहुत हैं. जैसे कुड़ी को जब उसकी शादी होती है उसको चढ़ाया जाता है जो चूड़ियां होती हैं, लाल रंग का जो चूड़ा होता है, या हमारे होता है चपड़ियां तोड़ी जाती हैं, रिचुअल्स होते हैं, बहुत सारे रिचुअल होते हैं. बन्ना बन्नी की जैसे बात कर रहे हैं, पानी वार बनने दिए माए, बन्ना तेरा बार खड़ा. अगर आप चाहो तो मैं जैसे जब बहू को लेके आते हैं घर में तो वो पानी उसको पानी वारना बोलते हैं, मतलब माँ जो होती है वो पानी उसके ऊपर जोड़ी के ऊपर घुमा के ऐसे वो एक छोटा सा होता है गड़बी होती है, तो वहां पर जाते हैं. मतलब हर जगह का संगीत, हर जगह के गीत हैं, तो वो हर टाइप का संगीत है. मतलब मैं कैसे आपको बयान करूं, क्योंकि पंडित जी हैं तो मैं थोड़ा नर्वस भी हो रहा हूँ, मुझे लगता है कि मैं ऐसे सियानी सियानी बातें करूंगा तो गलती तो जरूर होगी पक्का, बट फिर भी मैं चलो माफी चाहता हूँ, आप ही बताओगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि आपने वो पूरी जर्नी देखी है क्लासिकल से लेके फोक म्यूजिक के, और फोक म्यूजिशियंस को आपने कितना साथ में रखा है और आपने परफॉर्म इतना ज्यादा किया है, आप बताओगे तो और अच्छा लगेगा. गाजी खान जी को भी पता है, इनके भी मैं वहां जाता रहता हूँ और सुनता रहता हूँ मांगने अर्ज को, लंगाज को, इनके जो रिचुअल्स हैं, वो जो विदाई जो होती है वो इनको याद होगा, जब इनके घर से मैं एक बार चला था तो वो मुझे सीन ही नहीं भूलता कि सारा जो परिवार है, हमारे टब्बर बोलते हैं, सारा परिवार जो 30-35 लोग थे वो विदाई गा रहे थे, छोटी सी उमर पर नहीं रे बबूसा. तो वो मतलब वो एक अलग ही तरह का एक आलम होता है, अलग तरह का एक मंजर होता है. सो हम तो फोक को, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं फोक को जीऊं भी, फोक को ओनली गाऊं नहीं, फोक को जीऊं भी, और काफी चीजें मैंने किया भी. थोड़े दिन के बाद और मेरा एक हीर, पहले भी एक मेरी पॉपुलर हुई थी, थोड़े दिन 2 तारीख को मैं एक ट्रैक लेके आ रहा हूँ जो बाबे वारिस शाह की हीर है, जैसे बाबा बुल्ले शाह है, बाबा वारिस शाह की हीर है, इतनी बड़ी ग्रंथ है वो, तो वो लेके आ रहा हूँ.
तो हिस्ट्री तो बहुत पुरानी है, बहुत पंडित जी बताएंगे तो और ऑथेंटिक होएगी और वो उसमें उतना ही ज्यादा वजन आएगा इन चीजों में। जसवीर जी आपका जवाब नहीं, आपने बहुत अच्छा बोला और मैं इतना ही कहना चाहता हूँ मेरे सामने कोई आप शर्माए नहीं, बिल्कुल बेफिक्र होके और आप आराम से अपनी बात बोल सकते हैं। मैं उम्र में शायद ज्यादा बड़ा दिखता हूँ लेकिन मैं दिल से 25 साल का ही हूँ। जी पर क्योंकि ये बहुत सौभाग्य की बात है रोहेल और अनुराग इन सबका मैं धन्यवाद सिद्धार्थ का करता हूँ कि आपके साथ इन्होंने मुझे पैनल में रखा है। ये बहुत बड़ी किस्मत की बात है कि आपको सुनने का मौका मिल रहा है, आपके साथ पैनल पे हूँ मैं क्योंकि मैं समझता हूँ, मैं मतलब मुझे पता है कि क्लासिकल वाले जो लोग हैं जिन्होंने गुरुओं की सेवा की होती है वो रिवाज नहीं है। आजकल दुनिया जो है जो यंगस्टर है वो ये बोलते हैं कि वो ही सब कुछ है, मगर मुझे पता है जैसे आप लोगों ने सेवा की है अपने गुरुओं की, गुरुकुल में रहे हो, सीखे हो, आप हम्बल होते हो, आप बताते नहीं हो, मगर समंदर जो आप साथ में लेके चलते हो ना सर, वो मुझे लगता है वो आना ही चाहिए, वो हमें नहीं बोलना चाहिए, आपको ही बोलना चाहिए। That is so sweet of you and to take the conversation further. I will now introduce Mame Khan. Mame Khan, again, he is a phenomenon today. He is also known as Signature Folk Voice of Rajasthan, has taken an ancient music legacy from the Golden Thar Deserts to the screen of Bollywood, more than 60 plus countries celebrating the finest folk fusion the 21st century audience. Known as an exceptional live performer, famed as Bollywood playback singer, celebrated for his super hit on Coke Studio, Sabko Wo Yaad Hi Hai, Chaudhary, awarded for his unique compositions and loved for his colorful persona, Mame Khan is the folk star of Rajasthan. He's the new star of Rajasthan. From the most prestigious festivals to prominent formats, and to be found across platforms on the World Wide Web, Rajasthan folk music from global recognition. Mame Khan, aapka bahut bahut swagat hai yahan pe. You know, Mame Khan, you have been this whole legacy has been passed to you through your legendary father, Ustad Rana Khan ji. You know, since you represent the youth of Manganiyar, aap youth represent karte hain community ke. कितना देख रहे हैं कि ये फोक ट्रेडिशन आज भी आपकी कम्युनिटी में क्या अलाइव है? जी सबसे पहले सबको नमस्कार, दुआ सलाम, पंडित जी को प्रणाम, काजी भाई को सलाम, जसवीर भाई, आशुतोष जी, सब को कैसे हो? देखिए आप इतने बड़े दिग्गज सामने बैठे हैं और इतना बड़ा एक्सपीरियंस होल्डर पंडित जी के सामने हम हैं और फोक म्यूजिक की बात करें, मांगनियार की बात करें तो मांगनियास जैसे गाजी भाई ने बताया ऑलरेडी कि आपने बोला था कि मांगनियार का ये म्यूजिक कब से चला हुआ आ रहा है, तो ये भी पूछा था। तो बस ये है कि बोलते तो हैं कि 15-16 पीढ़ी, लेकिन एक बार मैंने इत्तेफाक से मेरे बाबा को पूछा था कि पिताजी ये अपना म्यूजिक कब से, मतलब आप कब से कर रहे हैं, तो उन्होंने मुझे यही हंस के बोला था कि बेटे यही सवाल मैंने तुम्हारे दादा को पूछा था। तो फिर मैंने बोला, उन्होंने जवाब दिया क्या आपको? तो उन्होंने मुझे भी यही बोला कि उन्होंने भी अपने दादा को पूछा था। तो इस तरह से ये जो म्यूजिक है, फोक म्यूजिक जो मांगनियार का जो फोक म्यूजिक है, ये इट्स नॉट जस्ट 15 जनरेशन, इट्स मोर देन 15-16 जनरेशन से तब से चला हुआ आ रहा है। और इसमें हर रस है, श्रृंगार रस है, वीर रस है, प्रेम रस है। जो ये डिवोर्स में आते हैं तो इसमें हम राम को, कृष्ण को, शिव को, मीराबाई, कबीर, सूरदास। और इनफैक्ट मैं बहुत लकी हूँ, मतलब बहुत ज्यादा लकी हूँ कि मैं राणा खान साहब की परिवार में, वहां पर मैं जन्म लिया जहाँ पर ये सारी चीजें मुझे सुनने को मिली, वो गा रहे तो मुझे वो देखने को मिला कि ये गा रहे हैं। तो एक तरह से मेरे पिताजी, उनका जो सुबह उनका रियाज जो कृष्ण से स्टार्ट होता था सुबह 5-6 बजे। इनफैक्ट मैंने पहला जब जैसे पंडित जी ने फरमाया कि फोक म्यूजिक जो क्लासिकल म्यूजिक बात की, फोक बात की, बहुत ही बड़ी बात, बहुत ही सही बात बोला है कि जब कोई भी पैदा होता है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की, कोई भी, सबसे पहले जबान आता है, दांत बाद में आते हैं। तो ऑफकोर्स
फोक म्यूजिक का जो उन्होंने बोला बहुत बड़ी बात और सही बात बोली है। थैंक यू पंडित जी, शुक्रिया। आप जैसे दिग्गज लोग क्लासिकल वाले इतने बड़ी बात बोलते हैं, हमारे लिए बहुत बड़प्पन है, हमारे लिए एक रेस्पेक्ट है, ऑनर है। हाँ, फोक म्यूजिक आपने अभी सवाल किया, मैं थोड़ा सा जल्दी से निपटाऊंगा क्योंकि मुझे अभी आफ्टर आई थिंक हाफ एन आवर में मुझे शो के लिए निकलना है, मैं देर होके बैठा हूँ। फोक म्यूजिक आज अगर मैं देखता हूँ, देखिए फोक म्यूजिक में जो मांगनियास का लंगा का जो फोक म्यूजिक उसमें झांगड़ा शैली है और पॉपुलर गाने भी, बड़े गाने छोटे गाने। अब बड़े गाने की बात करते हैं, जैसे मैंने अभी पहले हम उसको बोलते थे लूणा गर, मैंने उसको चेंज करके खाली नाम चेंज किया, नाम दिया मैंने उसको सावन। मैंने क्यों दिया, क्योंकि वो जो गाना स्टार्ट होता है सावन आयो तो वहीं से स्टार्ट होता है, उसकी हुक लाइन है गाने की हुक लाइन सावन आयो, लूणागर बाद में आता है। तो मैंने ये थोड़ा चेंज किया है, मैंने रूट्स को नहीं भूला अपनी, मैंने अपने रूट्स के साथ रोक एंड रूट्स, मतलब वही रूट्स, गाने वही, अंदाज वही, लेकिन आटे में नमक जैसा थोड़ा फ्यूजन किया मैंने उसमें। और वो आज के हिसाब से, आज के समय के हिसाब से समय की पुकार है, क्योंकि गाने को अपने अपना फोक म्यूजिक भी जिंदा रखना है, फोक म्यूजिक को ज्यादा पहुंचाना भी है, तो और ज्यादा पहुंचाने के लिए कुछ ना कुछ तो मॉडर्न ट्विस्ट देना पड़ेगा, तो वो मैं कर रहा हूँ। और जहां तक एक बात बोलूंगा, NH7 में मेरा शो था 4:30 बजे, तो पहले मैं घबरा गया था यार 4:30 बजे कौन ऑडियंस आएगा। तो जब हम लोग स्टेज ग्रीन रूम में थे तो मैंने यार चलो कोई बात नहीं, हमें 4:30 का स्लॉट मिला कोई बात नहीं। और हम जब हम शो फ्लो बनाते हैं हर शो से, जसवीर भाई को मालूम है, सबको मालूम है, गाजी भाई को, पंडित जी को भी मालूम, जब हम कोई भी शो करने जाते हैं तो शो से पहले हम एक शो फ्लो बनाते हैं कि पहले गाना ये लेंगे, दूसरा ये लेंगे, तीसरा ये लेंगे ना। और मैंने जो शो फ्लो बनाया था, मैं ईमान से कह रहा हूँ, ऑनेस्टली कह रहा हूँ, मैंने उसमें एक भी मतलब एक फोक गाना डाला था, क्योंकि वो जो शो हो रहा था NH7 वीकेंडर जो पुणे में हो रहा था, तो पुणे में तो वो थोड़ा चैलेंज था यार, यहाँ पर फोक गाने कितने लोग समझेंगे, ओके राग समझेंगे, रिदम समझेंगे या सब समझेंगे, एक ही डाला था मैंने। और जैसे ही मैं स्टेज पर गया, सीरियसली मैं ऑनेस्टली कह रहा हूँ, जो एक तो ऑडियंस देखा, तो ऑडियंस ने न तो मेरे बावरे के बारे में बोला मुझे, न बावरे के लिए गाने के लिए बोला, न तो मेरे को एतबार गाने के लिए बोला, कोई भी मेरा बॉलीवुड गाने की उन्होंने कोई मांग ही नहीं की। सबसे पहले जो आवाज आई, बिछुड़ो सुना दो, मूमल सुना दो, यू नो। और मैंने हाथों हाथ ऑन द स्पॉट, मतलब स्टेज पर ही पूरा शो फ्लो चेंज किया, क्योंकि उस समय मैंने अपना एल्बम उसी समय रिलीज किया था डेजर्ट सेशन, जिसमें मैंने 7 गाने डाले थे। और ये एल्बम जो है हमारे इंडिया का शायद राजस्थान का पहला क्राउड फंडेड एल्बम बाय एनी मांगनियार, पहला क्राउड फंडेड एल्बम था, और वो एल्बम के पूरे गाने लोग वही सुनने के लिए तैयार थे। तो आई मैं मेरे कहने का मतलब ये है कि जो फोक म्यूजिक के लिए अभी बोला कि कहां तक, मतलब तुम मैं गाने वही ले रहा हूँ जैसे बताया था, जैसे आप बोल रहे हो, आई एम सो ग्लैड टू नो दैट आप अगर NH7 वीकेंडर में परफॉर्म कर रहे हो और लोग आपसे मुमल की डिमांड कर रहे हैं, तो दैट मींस कि यूथ भी अवेयर है, यूथ को पता है कि फोक म्यूजिक क्या है और उसकी और वो आपको फॉलो कर रहे हैं, वो आप जानते हैं सुनने चाहिए। सो दैट्स सो नाइस टू नो। गोइंग फॉरवर्ड आई विल नाउ इंट्रोड्यूस आशुतोष शर्मा। 12 years ago in 2009, Ashutosh Sharma gave in to his love for music and launched Amaras Records, an independent label, to frontline folk music and musicians. Since then, Amaras Records has released 20 albums, including field recordings of world-class folk musicians in their homes and villages. Many of its albums have received 5-star reviews from Songlines UK. The label Amaras Records is also at the front of vinyl revival. And the first and only vinyl cutting facility in India. While they bought this machinery from Germany. Great to have you here, Ashutosh. Folk music pe hi basis pe aapne ek broad label shuru kiya. What is that triggered label which focused on folk music only?
Firstly, pranam to Panditji, and hello to Jassi. It's an honor. Thank you, Veema, for putting me at on a platform. अभी तक तो आप दोनों को सुनते ही थे सारे शोज पे जाके. आज इतनी गनीमत है यहाँ पे बैठे हुए हैं आपके साथ. तो प्रणाम, गलती हो तो माफ कीजिएगा. तो एज अ म्यूजिक लवर, गोइंग बैक टू योर क्वेश्चन, आई स्टार्टेड बेसिकली बाय डिफॉल्ट आई वाज ट्राइंग टू सेल्वेज सम आर्टिस्ट, उसके राइट्स किसी और रिकॉर्ड लेबल के पास थे. It was just purely out of frustration of like there was no music in the country. हर साल हम वो सारे seniors को सुनते थे in the classic space. We would know the top two in every genre, every instrument or style. But you didn't know from four onwards who are these other musicians. The folk scene, we just didn't know anybody. Frankly speaking, till they made it to Bollywood. तभी उन आर्टिस्ट का मालूम होता था. तो पूरी जिंदगी तो कॉन्सर्ट अटेंड किए, वाइनल खरीदते रहते थे. एंड इट जस्ट सो हैपन टू सेल्वेज दिस आर्टिस्ट. आई हैड टू कॉन्टैक्ट अनदर रिकॉर्ड लेबल बिकॉज हिज राइट्स वर विद दैट लेबल. आई हैव बीन रनिंग अ ट्रैवल एजेंसी देन, सो कुडन्ट कॉन्टैक्ट द अदर रिकॉर्ड लेबल एज अ ट्रैवल एजेंट. सो ही स्टार्टेड अ रिकॉर्ड लेबल. आई एम पंजाबी, सो आई थिंक मच लेटर एक्शन पहले कर लेता हूँ. सो दैट्स हाउ इट हैपेंड. एंड इवन देन इट वाज नॉट अबाउट फोक म्यूजिक एट दैट टाइम. फोक म्यूजिक आल्सो कंप्लीटली हैपेंड बाय चांस थ्रू द ट्रैवल कंपनी. वी वर हैंडलिंग ट्रैवल वर्क फॉर द मंगनियार सिडक्शन. तब पहली बार मैं मामे को मिला था. सो इट वॉज लाइक स्ट्रेंज बिकॉज मैं आई यूज टू गो विद मीट माई फ्रेंड, स्कूल फ्रेंड हु वाज मूव टू यूएस. Throughout life, going to UK to listen to BB King at Albert Hall, plan all my trips based on like ये बड़ी गाय का शो हो रहा है बोर्ड इडली. I was very much into Alan Lomax and old Hindi Urdu ghazals and Qawwali also along with that. तो ये सब सुनते थे और सुनने जाते थे, पर फिर frustrated होते थे India में music scene का क्या scene है, why are we not getting any music. So it just so happened that my colleague had gone to drop some tickets off or inki practice chal rahi thi Mangniyar Seduction ki. So we were handling their travel. So tab my friend called me on the phone. I heard the practice on the phone and tab tak label ban chuka tha, kuch kar nahi rahe the, ek saal se jhak maar rahe the, ab kya kare, ab label ban gaya hai, wo to cheez flop ho gayi jo plan tha salvaging that artist. So that's when we just heard it and I was like, what is this? We didn't know about Mangniyar till, you can say, 2009. Achha. Oh. Really. I mean, and I used to consider myself, we know a lot about music. Sare jagah, sare jitne concert Delhi mein hote the, main wo sab sunne jaate the, dekhne jaate the, and so on. So, and that's when we heard. And तब रियलाइज किया कि ओके दिस साउंड इज, फिर पता चला ये पूरी प्रोडक्शन है एंड सो ऑन. बट वी रियलाइज दैट दिस साउंड इज गुड इनफ टू रिलीज एज एन एल्बम, एज अ साउंड ट्रैक. इट वाज लाइक फॉर अस इट डिडंट रिक्वायर द लाइट एंड द विजुअल्स, द साउंड वाज जस्ट. तो अभी तक मतलब अब ये सुना था, साउंड देखी, वीडियो देखे, फाइनली फिर इन 2010 में ये सबको बुलाया दैट वील रिकॉर्ड देम प्रॉपरली. सो वी बुक्ड अ शूटिंग फ्लोर इन सरस्वती स्कूल ऑफ म्यूजिक, क्योंकि वो 40-36 कहीं और तो बैठ स्टूडियो में तो आ नहीं सकते थे. सो वी वर्चुअली रिकॉर्डेड इट इन वन टेक. आई मीन एक ब्रेक हुआ था क्योंकि बीन ठंडी पड़ गई थी तो वो फिर गर्म की. तो इट वॉज लाइक दिस बिकॉज वी वर लॉजिस्टिक. सो ये कहीं से आ रहे थे, वी हैड बुक देयर बस, ये आए. आज पहली बार हम सीधा इनको सरस्वती स्कूल ऑफ म्यूजिक में मिले हैं. ये मंगनियार हैं, हमें कुछ नहीं पता इसके बारे में अभी तक. ये आए हैं, इन्होंने चाय वगैरह 40 उतरे बस से, घूमते घुमाते अंदर पहुंचे, कुछ आम खरीद रहे थे बाहर, सुनते करते करते अंदर गए, चाय पी और बैठे और एक टेक दिया, उठे खाना खाया
चले गए बस में इनको चढ़ा दिया चले मतलब आई वाज ज़ैप्ड कि ये हुआ क्या है व्हाट इज दिस हु आर दीस गाइस दैट दे हैव जस्ट कम नो प्रैक्टिस नो नथिंग that's the supreme talent they come each person has this 30 second to 190 second piece in this medley aur wo bas matlab spot on aake karke chale gaye baki matlab musician 4 ghante ke sound check pe hum baithe kitni cigarette pee chuke hain you know logon ke aur ye kya ho raha hai matlab and who are these people so this was in May So, मेरा तो वो बिकॉज आई लाइक ऑल्सो हैव बीन इंस्पायर्ड इन लाइफ इन जनरल विद द रिकॉर्डिंग्स ऑफ एलन लोमैक्स वेरी मच इनटू ब्लूज म्यूजिक एंड हिम गोइंग आउट डाउन इनटू द मिसिसिपी डेल्टा तो मैं तो ऐसे बस इनके पीछे निकल गया एक दो दोस्त थे जो वीडियो वगैरह देखते थे वो मतलब कैमरा वगैरह शूट करते हैं सो इट जस्ट टुक देम के तुम चलो मेरे को नहीं मालूम मेरे को तो बस पता करना ये है कौन And what do they really If their 30 seconds was so amazing, what is it that they've actually practiced and played in life and learned? So what was that? And for me, always in the label, it was always the feeling of recording. So I've personally always been into live recording, even listening wise, always preferred live. I'm not into counting. I have no clue about any rags. I have no clue about anything. Just I know about music, if it feels right or it doesn't feel right. So, but I just congratulate you of the work which your record label has done over these years. You've been, I mean, there's a story of Barmer Boys who made them a brand and made them travel across the globe. So thank you for that. Now let me move forward and ask a question, Jassibhai, what is the secret sauce behind the bursting into mainstream, and how it has actually become so commercially viable for other languages to learn from it? What is that Punjabi music has done which other have not been able to commercially? Is what I am saying. Jassibhai, you are mute. Can you just unmute yourself? जी. First of all, जो मैं बात करूँगा वो तो यही है कि life के Punjabi music में ना हर folk music में अपनी एक life होती है पर Punjabi music में मुझे हमेशा लगता है कि थोड़ी ज़्यादा life है variety ज़्यादा है. मतलब वो रोते भी हैं उनका इमोशन बहुत ज्यादा हाई होता है जब हंसते हैं तब उनका इमोशन हाई होता है खुश होते हैं तो आपने देखा कि हमारे पंजाबी जो हैं वो मतलब छोटी सी इतनी छोटी सी बात पे खुश हो जाते हैं कि वो मतलब भंगड़ा ही डालते रहते हैं दो दो तीन तीन घंटे तो और मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर शादियों का एक जो सीन है पंजाब में वो ऐसा है कि हर शादी में एक सिंगर या पॉप सिंगर या खास करके फोक सिंगर पहले तो बहुत ज्यादा फोक सिंगर का इतवाज होता था वो आना ही आना चाहे वो 2000 में आए चाहे वो 2 करोड़ रुपए में आए जितनी किसी की हैसियत है उसने लेके आना ही आना है उसको संगीत होना ही होना है दूसरा मुझे जो लगता है कि साउंड्स बहुत है पंजाब फोक में साउंड्स बहुत होती है हर फोक में साउंड्स बहुत होते हैं पर पंजाब एक जो है ना वो उस है क्योंकि हर हमला जो है पंजाब के थ्रू हुआ है बहुत सारे लोग पंडित जी होंगे बहुत सारे लोग यहाँ पर बसे भी हैं आते पर बसे हैं इराकी यहाँ पर बसे हैं अफगानिस्तान यहाँ पर बसा है वो सब जगह की जो साउंड्स है ना वो सब जगह की जो साउंड्स हैं वो आपको पंजाब में मिलती है जैसे मान लो गुरबानी की हम बात करते हैं मुझे याद है मैं कांस फिल्म फेस्टिवल में गाने गया था तो वहां पर एक अरबी डायरेक्टर था जिससे मेरी बात हो रही थी हम लोग उनसे फिर हेलो हाँ आप हैं बोलिए अरबी एक डायरेक्टर थे तो उनसे मेरी बात चल रही थी ऐसे बैठे हुए थे हम लोग तो मैं उनको बता रहा था कि गुरबानी कैसे है वो भी उसने ये सेम क्वेश्चन किया था कि मतलब
हॉलीवुड में भी पंजाबी जो है उसको किया जाता है, तो मैं उसको बता रहा था कि बहुत सारे इन्फ्लुएंस है हमारे में। जैसे गुरबानी में अगर मैंने उसको एक चीज बताई कि अव्वल अल्लाह नूर उपाया कुदरत के सब बंदे, एक नूर ते सब जग उपजया कौन पल एको मंदे, तो उसको ये सारा समझ आ रहा था। वो कहता कि ये अव्वल जो है ये अरबी का लफ्ज है, अल्लाह जो है अरबी का लफ्ज है, नूर जो है अरबी का लफ्ज है ना, ऐसे करके कुदरत जो है वो अरबी का लफ्ज है। तो मतलब ऐसे इन्फ्लुएंस है, जैसे हम गुरबानी का एक ओंकार भी अगर लेते हैं, एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्भय अकाल मूर्त अजूनी सब, उसका साउंड इतना अच्छा आता है। आपने देखा होगा वो ट्यून एक कितनी पॉपुलर हो गई थी यार रहमान साहब की, जो एक ओंकार सतनाम वाली, तो वो लोगों को साउंड अच्छा लगता है।